देखिए जब भी बाइक वगैरह चलाते हैं तो बाइक ब्रेक मारने पर कैसे आवाज़ करता है, क्या क्या करके। तो सबसे पहले ब्रेक से निकाल के इसको घस लीजिए। और दूसरा कारण ये भी हो सकता है, दिखाओ जी, हाँ दिखाओ, देखिए ये बैरिंग ढक है ना, ये बैरिंग ढक है, तो ये बैरिंग कैसे निकलेगा, ये बैरिंग चेंज होगा, ठीक है। इसके कारण से भी हो सकता है, ऊपर नीचे होता है। तो अभी बैरिंग कैसे ढक है, ये हम बैरिंग निकालने के लिए अभी आप लोग को दिखाएंगे। ये ले लीजिएगा, ठीक है, ये मुंह होना चाहिए, ठीक है। और एक हथौड़ी लेकर के देखिए यहाँ साइड में इसका कोर रहता है, तो दबा के इस तरीके से मारिएगा, रुक दिया, देखिए ठोकने से ये निकल गया, देख सकते हैं आप लोग। उसके अंदर एक ये रहता है और एक ये इसमें घुसा रहेगा, ऐसे करके इस तरीका से उधर पुश करके बैठा देना और एक इधर से बैठा देना। तरीका होता है फिट करने का, इसके लिए चौरस बैठा लीजिए बेरिंग और बेरिंग से ही फिट कर दीजिए। आप लोग सीखे।